shadow to my light. Did you feel us? Hello students of class 4th, welcome to your English class bachche. So children, today we are going to discuss the exercises of chapter number 2, that is Goa, a tourist paradise. Alright, this is the part 2. In the part 1 I have explained the story, and in this part 2 I will discuss the exercises. Right? Okay. So if you have not watched the part 1, then you can check it from on my channel. Okay, you can check it from the playlist which is available on my channel. Aap class 4 root and wings ke naam se playlist bana hoga mere channel par. You can search it from there. Alright? Okay. Then shall we start the exercises? Now, come to the exercises. At first it is given question answer, as you can see here. Let me show it to you. Yeah. Read and understand. Question number A. Answer the following questions orally. In question number A, what you have to do? You have to answer these questions orally. You don't have to write it in your notebook. If you wish, then you can write. Okay? In my opinion, you should write it. Okay? Okay. Now, let me show you the question answer in the written form. Okay, here it is. Then come to the question number 1. In the question number 1, it is asking, how did Anandi help Sharat? Here it is asking that in the story, there was a girl whose name was Anandi. Then how did she help her brother, whose name was Sharat? Then your answer will be, Anandi helped Sharat by decorating his sand castle with sea shells. Okay, उसने क्या किया था, जो sand castle बना रहा था वो Sharat, उसे उसने decorate किया था किससे, sea shells से. Alright, okay, now move to the question number 2. What did Anandi show Sharat when they were at the Baga beach? Then your answer will be, Anandi showed Sharat two boats coming towards the shore when they were at the Baga beach. Alright. If you want to write the question answer, then just pause the video. Video ka pause kar lo, and then you can write it in your notebook. Alright. Okay. Now move to the question number 3rd, bachche. Name any 3 famous beaches of India. Then your answer will be Anjuna, Kandolim and Calangut beaches. Okay. Now come to the question number 4. Name any 2 important cities of Goa. Then your answer will be Panjim and Margao. It was given in the story. Now come to the question number 5th. Why do many people visit the Basilica of Bom Jesus, Old Goa? Then your answer will be, most people visited the Basilica of Bom Jesus in Old Goa to see the shrine where the mortal remains of Saint Francis Xavier are kept. Alright. So this was the question number A. Now move to the question number B. Alright. Now come to the question number B. Read the following sentences carefully. Put a tick for the correct and a cross for the incorrect statements. See, there are 5 statements given and you have to tick the one which are the correct one. Okay. Alright. See the first one. Sharat and Anandi were at the Calangut beach when they saw 2 boats coming towards the shore. Is it correct? No, it is not correct. So you will cross it. Okay. First one will be crossed. Now move to the question number 2. Manohar said that the fishermen caught only fish when they cast their nets. Is it correct? No, it is also not correct. Nah? So it will be also crossed. In the third one, it is written, Goa is located on the western coast of India. Yeah, it is right. It is located on the western coast of India. As I already told you the story also. So it will be ticked. Okay. Now in the fourth one, Sharat and Anandi were too scared to ride water scooters. No, they were not scared. They were enjoying the ride. So it will be crossed. Again, this is the wrong statement. Okay. Now come to the fifth one. Manohar took his family to Fort Aguada before they came back to the hotel on the last day of the trip. Yeah, it is correct. So you will tick it here. Alright. Now move to the question number. If you want to write it, then just pause the video and then do it. Okay? Okay. Now come to the next one. Question number C. Take the correct option. See the first one. Goa is located on the western coast of India along the... Children, there are 4 options given. Okay? And you have to take the correct one. The option which is the correct one, then you have to take it. Alright? Okay. Then is it located on the western coast of India along the Pacific Ocean? Option number A, no. Atlantic Ocean, no. Arabian Sea, yes. Then your answer will be option number C.
ऑल राइट, सो यू विल टिक इट हियर. कैस्पियन सी ऑप्शन नंबर डी, नो. सो मूव टू द क्वेश्चन नंबर टू. व्हाइल प्लेइंग ऑन द बीच शरद बिल्ट अ, डिड ही बिल्ट अ हट, नो. बी पैलेस, नो. शिप, नो. डी कैसल, यस. ही बिल्ट अ कैसल. सो यू विल टिक इट हियर. ऑप्शन नंबर डी विल बी योर आंसर. थर्ड वन, द ऑफिशियल लैंग्वेज ऑफ गोवा इज इट हिंदी, नो. तमिल, नो. कोंकणी, यस. द ऑफिशियल लैंग्वेज ऑफ गोवा इज कोंकणी. सो यू विल टिक इट हियर. योर आंसर विल बी ऑप्शन नंबर सी. ऑल राइट, ओके. नाउ मूव टू द नेक्स्ट वन, क्वेश्चन नंबर डी. अगेन हियर क्वेश्चंस आर गिवन विच यू हैव टू राइट इन योर नोटबुक. सो व्हेन आई विल शो यू द आंसर्स ना, जस्ट पॉज द वीडियो एंड जस्ट राइट इट इन योर नोटबुक. ऑल राइट, ऑप्शन क्वेश्चन नंबर डी, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस. सो लेट मी शो यू द, या हियर इट इज क्वेश्चन नंबर वन ऑफ डी. सी व्हाट इट इज आस्किंग. क्वेश्चन नंबर वन, व्हाट मेक्स गोवा अ परफेक्ट हॉलीडे स्पॉट. ऐसी क्या क्या चीज़ें थी जो गोवा को क्या बनाता है, एक परफेक्ट हॉलीडे स्पॉट बनाता है. देन जो ब्यूटीफुल बीचेस थे वहाँ, वाटर स्पोर्ट्स थे बहुत सारे, देर आर सो मेनी थिंग्स विच मेड गोवा परफेक्ट हॉलीडे स्पॉट. ओके, सो योर आंसर विल बी द बीचेस, सी, वाटर स्पोर्ट्स, क्विजीन एंड प्लेसेस टू विजिट मेक गोवा अ परफेक्ट हॉलीडे स्पॉट. ऑल राइट, ओके. नाउ मूव टू द क्वेश्चन नंबर टू. नेम एनी थ्री ट्रेडिशनल डिशेज ऑफ गोवा. सो हेयर आर फिश करी, एरोज डोस एंड सेना. ऑल राइट, ओके. इन क्वेश्चन नंबर थर्ड, इट इज आस्किंग व्हाट आर द फोर मेन लैंग्वेजेस स्पोकन बाय द पीपल ऑफ गोवा. देन योर आंसर विल बी कोंकणी, विच वॉज द ऑफिशियल लैंग्वेज. ओके, कोंकणी, मराठी, हिंदी एंड पोर्टुगीज. ऑल राइट, ओके. नाउ मूव टू द क्वेश्चन नंबर फोर. व्हाट डिड द फैमिली बाय बिफोर रिटर्निंग टू द होटल. देन योर आंसर विल बी द फैमिली बाउट की चेन्स एंड डेकोरेटिव पीसेज मेड ऑफ सी शेल्स बिफोर दे रिटर्न टू द होटल. दिस आर थिंग्स विच दे बाउट. ओके, नाउ मूविंग टू द क्वेश्चन नंबर फिफ्थ. नेम एनी फोर काइंड्स ऑफ वाटर स्पोर्ट्स पॉपुलर इन गोवा. सो दिस आर स्विमिंग, सर्फिंग, वाटर स्कीइंग एंड स्क्यूबा डाइविंग. ऑल राइट, ओके. नाउ सी क्वेश्चन नंबर सिक्स. आंसर विथ रेफरेंस टू द कॉन्टेक्स्ट. रीड द गिवन सेंटेंस एंड आंसर द क्वेश्चन दैट फॉलो. हेयर द सेंटेंस इज गिवन, दैट इज दे कम बैक एंड सेल देम. इसी एक सेंटेंस से आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे. ओके, क्वेश्चन नंबर वन, इट इज आस्किंग, ये फर्स्ट है सिक्स का. ओके, सिक्स का वन, हु सेड दिज वर्ड्स एंड टू हूम. जो ये सेंटेंस है, द लाइन विच इज गिवन हेयर, दे कम बैक एंड सेल देम, देन हु सेड दिस लाइन. देन योर आंसर विल बी मनोहर सेड टू हिज चिल्ड्रेन शरद एंड आनंदी. जो फादर थे इन बच्चों के, ही सेड ना टू हिज चिल्ड्रेन. और चिल्ड्रेन कौन कौन थे, शरद एंड आनंदी, उनको मनोहर ने ये चीज़ बताई थी. ऑल राइट, इन क्वेश्चन नंबर टू, हु आर दे इन द अबव लाइन. यहाँ जो दे है ये किसके बारे में बात की जा रही है. हेयर इट इज रिटन दे, ये कौन थे, दे किसके बारे में बात की जा रही है, किसके बारे में मैंशन किया गया है. देन दिस वर फिशरमैन. ओके, सो योर आंसर विल बी फिशरमैन. नाउ थर्ड वन, व्हाट डू दे सेल. ये जो दे हैं जिनके लिए रिप्रेजेंट किया जा रहा है, एंड दे आर फिशरमैन, जो फिशरमैन की बात की जा रही है, तो वो क्या बेचते थे. व्हाट डू दे सेल, योर आंसर विल बी दे सेल क्रैब्स, प्रॉन्स, लॉबस्टर्स एंड वेरियस काइंड्स ऑफ फिश. ऑल राइट, ओके. थिंक एंड आंसर. बच्चे जो फिश का जो प्लूरल होता है वो आपका फिश भी होता है, फिशेज भी होता है. तो आप यहाँ पर कंफ्यूज मत करना कि मैम ने फिश लिख दिया बाय मिस्टेक. ऑल राइट, अब क्यों होता है, कब होता है, ये आपको ग्रामर में पता चलेगा. ओके, सी थिंक एंड आंसर इज गिवन. ये तो आपको खुद से करना था, यू हैव टू डू इट बाय योर ओन, बट मैं फिर भी आपको बता देती हूँ. इन क्वेश्चन नंबर सी, इन द क्वेश्चन इट इज आस्किंग, डू यू थिंक दैट एवरी पार्ट ऑफ इंडिया इज रिच इन कल्चर एंड ट्रेडिशंस. व्हाट यू लाइक द मोस्ट अबाउट गोवा. क्या आपको ऐसा लगता है कि इंडिया के सारे पार्ट, मतलब हर स्टेट कह सकते हो, हर प्लेस जो इंडिया का, वो वहाँ क्या है, वो हर जो प्लेस है इंडिया का, वो क्या कल्चर और ट्रेडिशंस में रिच है, मतलब वहाँ के अलग अलग कल्चर एंड ट्रेडिशंस है, वो भी अपनी कल्चर और ट्रेडिशंस है सबके.
ठीक है, तो देन योर आंसर विल बी येस, एवरी पार्ट ऑफ इंडिया इज रिच इन कल्चर एंड ट्रेडिशंस। हर जगह अपनी अपनी एक बहुत सारी कल्चर से बहुत सारी ट्रेडिशंस होते हैं। तो जो आपके आंसर होंगे वो क्या होंगे कि यहाँ जो इंडिया का सारा जो पार्ट है वो कल्चर और ट्रेडिशंस में बहुत ही आगे है। ओके, बहुत सारे वहाँ कल्चर एंड ट्रेडिशंस है। रिच मीन्स ये वो अमीर वाला रिच नहीं, ठीक है, इट मीन्स मोर। ओके, एंड देन द नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट यू लाइक द मोस्ट अबाउट गोवा? देन मैंने तो यहाँ लिख दिया है आई लाइक द ब्यूटिफुल प्लेसेस ऑफ गोवा द मोस्ट। एंड आप चेंज कर सकते हो इसके आंसर, बिकॉज आप अपने अपना जो भी आपका ओपिनियन आप वहाँ लिख सकते हो। ओके, इट कैन वेरी, ये सबके अलग अलग हो सकते हैं, इट कैन बी डिफरेंट ऑफ ऑल द स्टूडेंट्स। ऑल राइट, दिस वी हैव डन, नाउ मूव टू द नेक्स्ट वन। नाउ वी आर इन द ग्रामर स्पॉटलाइट। इन द ग्रामर स्पॉटलाइट वी हैव टू स्टडी अबाउट नाउन्स। ओके, एट फर्स्ट लेट मी टेल यू व्हाट इज नाउन, देन यू ऑल नो दैट डेफिनेशन ऑफ द नाउन, दैट इज नाउन इज द नेम ऑफ प्लेस, पर्सन, एनिमल और थिंग, एंड इन द शॉर्ट इट विल बी नाउन इज द नेमिंग वर्ड, राइट? ओके, बट यू शुड नो दैट देर आर फाइव काइंड ऑफ नाउन, ऑल राइट, फाइन। इसमें से वन ऑफ देम दैट इज योर कलेक्टिव नाउन, कलेक्टिव नाउन इज वन ऑफ देम। और फाइव काइंड ऑफ नाउन में ये कलेक्टिव नाउन भी है। अगर आपको नाउन का नाउन के बारे में पढ़ना है देन यू कैन चेक इट ऑन माई चैनल, वहाँ मैंने एक वीडियो बना रखा नाउन का, यू कैन चेक इट फ्रॉम देयर एंड यू कैन वॉच इट। ऑल राइट, सो वॉट इज कलेक्टिव नाउन? देन कलेक्टिव नाउन इज द नेम ऑफ ग्रुप ऑफ इज द नेम ऑफ ग्रुप ऑफ एनिमल्स, पीपल और थिंग्स टेकन टुगेदर एंड रिगार्डेड एज वन होल। ओके, अ कलेक्टिव नाउन कंसिडर अ सिंगल नाउन, ऐसे क्या कंसिडर किया जाता है, सिंगल नाउन। फॉर एग्जाम्पल, इफ देर आर सो मेनी पीपल देन दे विल बी दैट विल बी कॉल्ड एज क्राउड। ओके, द ग्रुप ऑफ पीपल विल बी कॉल्ड एज क्राउड। ओके, इफ देर आर सो मेनी सोल्जर देन दे विल बी कॉल्ड एज आर्मी, राइट? ओके, इस तरह से उसके इकट्ठे एक नाम दिए गए। इफ देर आर सो मेनी फ्लावर देन दैट विल बी कॉल्ड एज, वो इकट्ठे सारे फ्लावर्स क्या कहलाएंगे, बुके कहलाते हैं, लाइक दिस। ऑल राइट, इफ देर इज द कलेक्शन ऑफ टीम सॉरी प्लेयर्स, ग्रुप ऑफ प्लेयर्स देन दैट विल बी कॉल्ड एज टीम। तो इस तरह से सबके नेम दिए जाते हैं। ऑल राइट, ये आप ग्रामर में आपको पढ़ाया जाएगा। ओके, सी इन क्वेश्चन नंबर ए, फिल इन द ब्लैंक्स विद अप्रोप्रिएट कलेक्टिव नाउन्स फ्रॉम द बॉक्स। सी अ हेल्प बॉक्स इज गिवन एंड यू हैव टू चूज द ऑप्शन फ्रॉम देयर, मीन्स फ्रॉम द हेल्प बॉक्स, एंड यू हैव टू पुट इट हेयर इन द ब्लैंक विच इज गिवन हेयर। ऑल राइट, सी इन द फर्स्ट वन, अ ब्लैंक ऑफ बीज अटैक द ओल्ड मैन, देन ग्रुप ऑफ बीज और कलेक्शन ऑफ बीज इज कॉल्ड दैट इज स्वॉर्म। सो योर आंसर विल बी स्वॉर्म। वेट, लेट मी राइट इट हियर। या दिस विल द फर्स्ट वन, स्वॉर्म इज WARM, स्वॉर्म, दिस इज आर। ऑल राइट, ओके, नाउ द नेक्स्ट, द चिल्ड्रेन लुकड एट द ब्लैंक ऑफ ships सेलिंग बाई, सो ग्रुप ऑफ ships इज कॉल्ड दैट इज फ्लीट। सो फ्लीट विल बी योर आंसर नंबर टू। सो हेयर यू विल राइट FLEET। ऑल राइट, ओके, नाउ इन द थर्ड वन, आ ब्लैंक ऑफ बुक्स इज केप्ड ऑन माई टेबल, इफ देर आर सो मेनी बुक्स देन देर विल बी कॉल्ड एज पाइल। सो हेयर यू विल राइट PILE, पाइल। ओके, इन द फोर्थ वन, शरद सॉ अ ब्लैंक ऑफ फुटबॉल प्लेयर्स इन द ग्राउंड। अभी जस्ट मैंने बताया कि ग्रुप ऑफ प्लेयर्स विल बी कॉल्ड एज टीम, सो हेयर यू विल राइट टीम, TEAM, टीम। ऑल राइट, पाइल विल बी द थर्ड वन, फोर्थ वन विल बी टीम, एंड द शोल विल बी द फिफ्थ वन विच इज द लास्ट वन। द फिशर मैन काउट अ ब्लैंक ऑफ फिश इन द नेट, सो ग्रुप ऑफ फिशेज फिश और फिशेज इज कॉल्ड शोल। सो हेयर इन द लास्ट वन यू विल SHOAL, शोल। ऑल राइट, ओके, नाउ मूव टू द नेक्स्ट वन, एब्स्ट्रैक्ट नाउन एंड मटेरियल नाउन्स। हेयर इट इज गिवन, क्वेश्चंस आर गिवन ऑन द बेसिस ऑफ एब्स्ट्रैक्ट नाउन एंड मटेरियल नाउन। आप इसका देख सकते हो वीडियो, एंड देन आप इसे ग्रामर में आपको पढ़ाया जाएगा। ओके, और आप मेरे चैनल पर देख सकते हो उनके वीडियोस, एंड देन यू कैन डू इट हियर। ऑल राइट, ओके, सी क्वेश्चन नंबर बी, सर्कल द एब्स्ट्रैक्ट नाउन्स एंड अंडरलाइन द मटेरियल नाउन्स इन द फॉलोइंग सेंटेंसेस। मैं आपको थोड़ा सा हिंट्स दे सकती हूँ
कि एब्स्ट्रैक्ट नाउन किसे कहते हैं, जो इनविजिबल होता है, जिसे आप बस फील कर सकते हो, दैट बी कॉल्ड एब्स्ट्रैक्ट नाउन। जैसे ऑनेस्टी, कि आप उसे देख सकते हो, छू सकते हो, नो यू कॉन्ट टच इट, यू कॉन्ट सी इट, बट यू कैन जस्ट फील इट ना, राइट। चाइल्डहुड, बचपना जिसे कहते हैं इन हिंदी, कैन यू टच इट, कैन यू सी इट, नो, जस्ट यू कैन फील इट। सो दिज आर द एग्जाम्पल्स ऑफ एब्स्ट्रैक्ट नाउन्स, ऑल राइट। मटीरियल नाउन्स, द नेम इटसेल्फ मटीरियल मीन्स वॉट, किसी चीज़ से, जो चीज़ को आप कुछ और बना सकते हो, फॉर एग्जाम्पल वुड, वुड से क्या फर्नीचर बना सकते हो आप, ऐसी चीज़ जो रॉ हो उससे आप कुछ और बना सकते हो, दैट विल बी कॉल्ड एज मटीरियल नाउन। जैसे ऑयल, ऑयल क्या है, दैट इज अगेन मटीरियल नाउन। सैंड, सीमेंट, इससे आप बहुत कुछ बना सकते हो, ऑल राइट। पेपर, ओके ओके। सो मैंने आपको समझा दिया थोड़ा सा, थोड़े से वर्ड्स में मैंने आपको समझा दिया, आई होप आपको समझ आ गई होगी, ऑल राइट। सी द फर्स्ट वन, और जो मटेरियल नाउन होती है उसकी फिजिकल एग्जिस्टेंस होती है, मीन्स आप उसे देख सकते हो, एब्स्ट्रैक्ट नाउन को आप देख नहीं सकते हो, बट मटेरियल नाउन को आप देख सकते हो और टच भी कर सकते हो, दीज आर द डिफरेंसेस, ओके। तो आप यहाँ पर अब आपको प्रॉब्लम नहीं होगी चूज करने में। इन क्वेश्चन नंबर बी, सर्कल द एब्स्ट्रैक्ट नाउन्स एंड अंडरलाइन द मटेरियल नाउन्स इन द फॉलोइंग सेंटेंसेस। व्हाट यू हैव टू डू हियर, यू हैव टू जस्ट सर्कल दोज नाउन्स विच आर एब्स्ट्रैक्ट, ऑल राइट, एंड यू हैव टू अंडरलाइन दोज नाउन्स विच आर मटीरियल, फाइन। इन द फर्स्ट वन, चाइल्डहुड इज वेरी प्रीशियस, देन विच इज अ नाउन हेयर, चाइल्डहुड इज अ नाउन हेयर, ऑल राइट, एंड दिस इज द एब्स्ट्रैक्ट नाउन, और जो एब्स्ट्रैक्ट नाउन है उसे हमें क्या करना है, वी हैव टू सर्कल देम। तो आप चाइल्डहुड को क्या करोगे, सर्कल कर दोगे, ऑल राइट। नाउ मूविंग टू द क्वेश्चन नंबर टू, द यंग गर्ल वॉज प्रेज्ड फॉर हर ब्रेवरी। तो आपको यहाँ ढूंढना है कि नाउन तो है, गर्ल नाउन है, ऑल राइट, बट आपको ढूंढना है कि इसमें मटेरियल नाउन एंड एब्स्ट्रैक्ट नाउन कौन सा है। क्या आपको इसमें ये दिख रहा है मटेरियल नाउन, नहीं, बट एब्स्ट्रैक्ट नाउन इज गिवन हियर, सी ब्रेवरी, देन यू विल सर्कल इट हियर, ऑल राइट। इसे आप सर्कल कर दोगे, ब्रेवरी को आप देख नहीं सकते, यू कॉन्ट सी इट, यू कॉन्ट इवन टच इट, जस्ट यू कैन फील इट, ओके। सो दिस इज द एब्स्ट्रैक्ट नाउन। थर्ड वन, द फिशर मेन नेट्स आर यूजुअली मेड ऑफ नायलॉन। सी अब इसमें क्या है, नायलॉन जो है दैट इज अ मटेरियल, सो इट विल बी अ मटेरियल नाउन, सॉरी वी हैव टू सर्कल ना, वी हैव टू अंडरलाइन द मटेरियल नाउन। मैंने यहाँ सर्कल कर दिया, मटेरियल को तो अंडरलाइन करना था, अब डिलीट करो, सारे डिलीट हो जाते हैं। चाइल्डहुड को सर्कल करना है क्योंकि एब्स्ट्रैक्ट नाउन है ये सारे, नायलॉन क्या है, ये आपके मटेरियल नाउन है, तो आपको उसको अंडरलाइन करनी है, मटेरियल नाउन को अंडरलाइन करना है और एब्स्ट्रैक्ट नाउन को सर्कल करना है। कम टू द फोर्थ वन, आनंदी एक्सप्रेस जॉय ऑन सीइंग द सेलिंग बोट्स, देन हेयर इट इज जॉय, जॉय इज व्हाट, दैट इज योर एब्स्ट्रैक्ट नाउन। तो जॉय को आप क्या करना है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन को क्या करना है, हमें सर्कल करना है, ऑल राइट, या। फिफ्थ वन में आप आ जाओ, मनोहर हैड गुड नॉलेज अबाउट द पीपल ऑफ गोवा। सी अगेन नॉलेज, यू कॉन्ट सी द नॉलेज, यू कॉन्ट इवन टच द नॉलेज, यू कैन जस्ट फील इट, सो अगेन इट इज योर एब्स्ट्रैक्ट नाउन। तो आप सर्कल करोगे आप इसे, ऑल राइट, ओके। ओनली वन मटेरियल वॉज देयर, दैट इज नायलॉन, ओके। नाउ मूव टू द नेक्स्ट वन, या जेंडर। जेंडर आप लोगों ने पढ़ा होगा, है ना, जेंडर मीन्स वॉट, अगर इफ समवन इज मेल देन दैट विल बी कॉल्ड मैस्कुलिन जेंडर, इफ समवन इज फीमेल देन दैट विल बी कॉल्ड एज फेमिनिन जेंडर, और इफ समवन, जैसे फॉर एग्जाम्पल स्टूडेंट्स, चिल्ड्रेन, तो इसमें क्या है, चिल्ड्रेन में सारे आते हैं, गर्ल्स बॉयज सब आ जाते हैं, तो यहाँ आप जेंडर को मेल और फीमेल नहीं कर सकते हैं ना, तो आप इसे क्या कहोगे, कॉमन जेंडर कहोगे आप, ऑल राइट, ओके। तो इस तरह से आपको यहाँ आइडेंटिफाई करनी है। सो कम, सर्कल द मैस्कुलिन नाउन्स एंड अंडरलाइन द फेमिनिन नाउन्स इन द फॉलोइंग सेंटेंसेस। सी आपको मैस्कुलिन एंड फेमिनिन ही करना है, बाकी नहीं करना है, आपको कॉमन जेंडर नहीं करना है, ऑल राइट। देन इन द फर्स्ट सेंटेंस, माई मदर इज़ वेरी केयरिंग टुवर्ड्स ग्रैंडपा। सो कैन यू टेल मी विच इज़ द मैस्कुलिन जेंडर है एंड विच इज़ द फेमिनिन जेंडर। मदर, मदर मीन्स इट इज़ रिप्रेजेंटिंग फीमेल, सो इट विल बी योर वॉट, दैट विल बी योर फेमिनिन जेंडर, और फेमिनिन जेंडर को हमें क्या करना है, अंडरलाइन करना है, और मैस्कुलिन जेंडर को हमें सर्कल करना है। तो ग्रैंड पा, ग्रैंड माँ नहीं है, ग्रैंड पा है, देन दैट इज योर मैस्कुलिन जेंडर, इट मीन्स इट इज़ डिनोटिंग मेल, सो इट विल बी सर्कल्ड, ऑल राइट। मैस्कुलिन को सर्कल करना है, डोंट फॉरगेट, एंड फेमिनिन को अंडरलाइन करनी है बच्चे। नाउ कम टू द नेक्स्ट वन, द किंग एंड द क्वीन वेव्ड एट द पीपल। किंग, किंग इज वॉट, दैट इज योर मैस्कुलिन जेंडर, बिकॉज इट इज मेल, द किंग इज मेल, दैट
सॉरी, हाँ मेल को तो, हाँ ठीक है, ऑल राइट, मैस्कुलिन को मैं सर्कल ही करना था। ओके, क्वीन इज योर फेमिनिन, सो यू विल सर्कल अंडरलाइन इट। ऑल राइट, सी पीपल हेयर इट इज गिवेन, इट इज योर कॉमन नाउन, बट यहाँ आपको बस दो ही करना है, मैस्कुलिन एंड फेमिनिन को आइडेंटिफाई करनी है। सो जस्ट लिव इट, पीपल इज योर कॉमन नाउन, जस्ट फॉर योर इन्फॉर्मेशन आई हैव टोल्ड यू। नाउ कम टू द थर्ड वन, फादर वॉज हैप्पी टू मीट हिज नेफ्यू एंड नीस। सी फादर, फादर इज वॉट, दैट इज योर मैस्कुलिन जेंडर, तो आप इसे सर्कल कर दोगे। ऑल राइट, नेफ्यू, नेफ्यू इज वॉट, दैट इज योर अगेन मैस्कुलिन जेंडर, तो आप इसे सर्कल करोगे। नीस इज योर फेमिनिन जेंडर, सो यू विल अंडरलाइन इट। ऑल राइट, ओके, नाउ मूव टू द नेक्स्ट वन। कॉमन जेंडर के बारे में भी मैंने आपको बताया था, या एंड वन मोर इज द न्यूट्रल जेंडर, इट मीन्स न्यूट्रल जेंडर्स, न्यूट्रल जेंडर इज वॉट, दैट इज योर नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट्स, जो भी नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट्स है, चेयर, टेबल, बेंच, कॉपी, वट एवर नॉन लिविंग थिंग्स आर देयर, दैट इज कॉल्ड न्यूट्रल जेंडर। कॉमन मीन्स जिसमें बोथ आ जाए, मेल एंड फीमेल, पीपल, लोग, उसमें क्या अलग होते हैं, मेल एंड फीमेल नहीं, दोनों को मिलाकर कहा जाता है पीपल, सो दैट इज योर कॉमन जेंडर। टीचर, टीचर क्या आप सर को क्या टीचर कहोगे, मैम को टीचर नहीं कहते, नहीं आप दोनों को टीचर कहते हो, तो ये भी आपके हो गए। स्टूडेंट, स्टूडेंट में क्या गर्ल्स को स्टूडेंट बोला जाएगा, बॉयज़ को नहीं कहा जाता, नहीं, आइदर वो गर्ल हो या बॉय हो, दे आर कॉल्ड एज स्टूडेंट्स, सो इट विल बी अगेन योर कॉमन जेंडर। ओके, ऑल राइट, नाउ कम टू द क्वेश्चन नंबर डी। सर्कल द नाउन्स इन द कॉमन जेंडर एंड अंडरलाइन द नाउन्स इन द न्यूट्रल जेंडर। जो कॉमन जेंडर है उसको आपको सर्कल करना है, और न्यूट्रल जेंडर को क्या करना है, आपको अंडरलाइन करना है। ऑल राइट, तो पहले हम कॉमन जेंडर ढूंढते हैं। ओके, एट फर्स्ट वी विल आइडेंटिफाई द कॉमन जेंडर जिसे हमें सर्कल करना है, अदरवाइज वी विल बी कन्फ्यूज कौन सा सर्कल करना देना, कौन सा अंडरलाइन करना है। जैसे मैं अभी आगे हो रही थी ना कन्फ्यूज, है ना, कहाँ सर्कल करना, कहाँ अंडरलाइन करना है, थोड़ा हौच पौच हो रखा था। ओके, नो इशू, कोई नहीं, हमारे पास सारे सोल्यूशन है, इसलिए पहले हम एक को उठाते हैं, दैट इज़ अ कॉमन जेंडर। तो आप ढूंढिए कॉमन जेंडर कौन कौन से हैं, तो पेरेंट्स, पेरेंट इज़ और कॉमन जेंडर, इसमें मदर एंड फादर दोनों आते हैं आपके, तो आप इसे सर्कल कर दोगे। ऑल राइट, देन सन, नहीं पेन, नहीं, ये सारे क्या हैं आपके, दैट विल बी योर न्यूट्रल जेंडर। तो आई थिंक साथ में ही करना पड़ेगा नहीं, क्योंकि हमें ऑप्शन वाइज जाना पड़ रहा है। ओके, ऑल राइट, कोई नहीं, इसे हम अंडरलाइन कर देंगे, लैपटॉप को भी हम अंडरलाइन कर देंगे, स्टील भी अंडरलाइन हो जाएंगे आपके, पेशेंट आपके सर्कल हो जाएंगे क्योंकि दिस इज योर कॉमन जेंडर। ऑल राइट, एंड द मैप जो आपका नॉन लिविंग थिंग है, तो ये अंडरलाइन हो जाएगा, इट विल बी योर न्यूट्रल जेंडर। डॉक्टर, डॉक्टर को क्या करना है, हमें सर्कल करना बच्चे, क्योंकि ये आपके क्या है, दैट इज़ अ कॉमन जेंडर। डेस्क नॉन लिविंग थिंग है, तो न्यूट्रल जेंडर हो गए। फ्रेंड आपके गर्ल्स हो या बॉयज़ हो, सबको आप क्या कहते हो, फ्रेंड कहते हो, तो ये आपके कॉमन जेंडर हो गए। ऑल राइट, वी हैव डन दिस, ऑल राइट, नाउ मूव टू द नेक्स्ट वन। नाउ वी हैव टू चेंज, नाउ वी हैव टू, व्हाट यू हैव टू डू हियर, यू हैव टू जस्ट चेंज इट इनटू प्लूरल नाउन। ओके, सिंगुलर नाउन विल बी चेंज इनटू प्लूरल नाउन, सिंगुलर एंड प्लूरल हम पढ़ने वाले हैं। सिंगुलर मीन्स व्हाट, इट मीन्स सिंगल मीन्स वन, प्लूरल मीन्स मोर देन वन। ऑल राइट, टू एंड एट्सेट्रा, टू थ्री फोर एंड एट्सेट्रा। ऑल राइट, और हम कैसे बनाते हैं सिंगुलर को प्लूरल में, कैसे चेंज करते हैं, हाउ डू वी चेंज इट इनटू, चेंज सिंगुलर इनटू प्लूरल, वी यूज टू ऐड एस, वी यूज टू ऐड ई एस, है ना, हम इन तरह इस तरह से बनाते, कभी कहीं हम क्या करते हैं, वी यूज टू रिप्लेस वाई विथ आई ई एस, हम बेबी है तो बेबीज कर देते। ओके, ये आप है ना ग्रामर बुक में पढ़ोगे रूल्स सारे। एफ है तो हम क्या करते हैं, एफ हटाकर वी एस लगा देते, है ना। ऑल राइट, ओके, सी द क्वेश्चन नंबर ई। आप इस चार्ट को ना एक बार पढ़ लो, रूल्स को, इट विल बी इजी फॉर यू। जो चार्ट है ना, द चार्ट इज गिवन हियर, दिस वन, वेट वेट, क्यों मूव कर रहे हो भाई, हाँ ये वाली चार्ट जो है, इसको आप एक बार अच्छे से पढ़ लो, एंड इट विल बी क्लियर टू यू व्हाट आर द रूल्स गिवन हियर, बिकॉज रूल्स आर ऑल्सो गिवन एंड एग्जाम्पल्स आर ऑल्सो गिवन, सो दैट यू कैन अंडरस्टैंड इट वेरी इजली। ऑल राइट, और अगर मैं एक्सप्लेन करूँगी तो फिर वीडियो लंबे हो जाएंगे और आप लोग बोर हो जाओगे, है ना, फिर कहोगे फरत मैम ने तो इतना लंबा पढ़ा दिया हमें, इतनी देर तक में पका दिया, कहते हो। चलो, ओके, नाउ कम टू द क्वेश्चन नंबर ई। मैं थोड़ी ना हंसी मजाक कर लेती ताकि आप बोर ना हो, ऐसा ना लगे कि अरे पढ़ रहे तो पढ़ रहे हैं, पढ़ाई तो ऐसी ही बोरिंग होती है बच्चों के लिए, होती है ना, बट होनी नहीं चाहिए। ओके, सी क्वेश्चन नंबर ए, सॉरी ई, राइट द प्लूरल फॉर्म्स ऑफ द फॉलोइंग नाउंस।
सी सम नाउन्स आर गिवन एंड यू हैव टू चेंज इट इन टू प्लूरल फॉर्म. चर्च है तो ये हो जाएगा आपका चर्चेस. ऑलराइट, वी विल ऐड ई एस, सी एच यू आर सी एच ई एस, चर्चेस. बॉक्स विल बी चेंज इन टू बॉक्सेज, बी ओ एक्स ई एस, बॉक्सेज. ऑलराइट, ओके, मूव टू द नेक्स्ट वन. इन द थर्ड वन इट इज क्लास, एंड क्लास विल बी चेंज इन टू क्लासेज. सो हियर यू विल राइट सी एल ए डबल एस ई एस, क्लासेज. एंड इन द फोर्थ वन इट इज शेल्फ, देन इट विल बी चेंज इन टू शेल्फ्स. एफ विल बी रिप्लेस विथ वी ई एस, एस एच एल वी ई एस, शेल्फ्स. ऑल राइट, इन द फिफ्थ वन इट इज पोनी, देन वाई विल बी रिप्लेस्ड विथ आई ई एस, सो इट विल बी पी ओ एन आई ई एस. ओके, इन द सिक्स्थ वन इट इज टॉय, देन हेयर यू विल जस्ट सिंपली एड एस, इट विल बिकम टॉयज, टी ओ वाई एस, टॉयज. ओके, डन. ऑल राइट, नाउ हेयर इट इज गिवन स्पेल वेल, दो ये आप खुद से कर सकते हो, इट इज़ सो ईजी फॉर यू. हेयर बॉक्स ले सकते हो, यहाँ हेयर बॉक्स दिया है. ओके, मैं कर ही देती हूँ, इतना कर दिया तो ये भी कर लूँ, है ना. ओके, फरहत मैम इतना प्यार जो करती है आप लोग से क्लास फोर्थ, इसलिए लो ये भी कर देती हूँ मैं. फर्स्ट वन क्या हो सकता है, यहाँ आप यहाँ लिख सकते हो कैसल, सी ए एस टी एल ई, कैसल. ओके, इन द सेकेंड वन बीचेज हो सकता है, राइट. हाँ, दिस वन, सो बी ई ऑलरेडी, ई इज ऑलरेडी गिवन, हियर इट विल बी ए सी एच ई एस, बीचेज. डन. इन द थर्ड वन व्हाट कैन बी डन, या पॉपुलर, इट विल बी पॉपुलर, सो पी ओ पी यू एल ए आर, पॉपुलर. ऑल राइट, एंड द लास्ट वन विच इज रिमेनिंग, दैट इज लिटरेसी, सो इट विल बी एल आई टी ई आर ए सी वाई, लिटरेसी. डन. ऑल राइट, नाउ कम टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, दैट इज वर्ड पावर. इन द वर्ड पावर इन क्वेश्चन नंबर ए, फाइंड वर्ड्स फ्रॉम द ग्रिड गिवन बिलो दैट मीन द सेम एज द फॉलोइंग. द फर्स्ट वन हैज बीन डन फॉर यू, सी यू हैव टू जस्ट चूज द एंड सॉरी सिनोनिम्स ऑफ दिस वर्ड्स. ओके, द वर्ड्स विच आर गिवन हेयर, यू हैव टू चूज देयर सिनोनिम्स. ऑल राइट, आई वॉज गोइंग टू से एंटोनिम्स, दैट वॉज रॉन्ग, आई हैव टू से सिनोनिम्स. ओके, ऑल राइट, आपको ऐसे वर्ड ढूंढना है जो इसके सेम मीनिंग हो. जैसे ऑब्जर्व्ड मीन्स भी क्या होता है, देखना, एंड वॉच मतलब ही होता है देखना. तो इन दोनों के मीनिंग सेम होते हैं, तो ये दीज आर द सिनोनिम्स. ऑल राइट, तो आपको यहाँ सिनोनिम्स ढूंढना है इस ग्रिड में, एंड देन यू हैव टू जस्ट कलर इट. ओके, सी जर्नी, व्हाट कैन बी द सिनोनिम्स ऑफ जर्नी, इट कैन बी ट्रिप. सी हेयर इट इज गिवन, आई विल डू इट दिस वन ऑल्सो, इट इज हिडन ना, वेट लेट मी स्क्रॉल. या ट्रिप और जर्नी का हो जाएगा आपका ट्रिप, दिस वन. ऑल राइट, थर्ड वन इज योर इनक्यूजिटिवली, देन इट विल बी योर क्यूरियसली. सी हेयर इट इज क्यूरियसली, वाई तक कब करोगे. ओके, इन द फोर्थ वन इट इज फेमस, देन फेमस का हो जाएगा रिनोन्ड. सी दिस वन इज योर रिनोन्ड. ओके, इसके भी सेम मीनिंग हो रहे हैं. फिफ्थ वन इज योर सरप्राइज्ड, तो सरप्राइज्ड का आपका हो जाएगा अमेज्ड, ए एम ए जेड ई डी, अमेज्ड. ओके, अगेन द इज कम्प्लीटली, द सिक्स्थ वन इट इज गिवन कम्प्लीटली, देन इट विल बी एब्सोल्यूटली, ए बी एस ओ एल यू टी ई एल वाई. ऑल राइट, ओके, एंड द नेक्स्ट वन इज योर परचेस्ड, देन इट विल बी बाउट, परचेज मतलब भी खरीदना, बाउट मतलब भी खरीदा. परचेस्ड है, ई डी लग गया, पास्ट फॉर्म है, सो ये भी हो गया ब्रिंग का, सॉरी बाई का बाउट. मैं क्या बोल जा रही हूँ आजकल, दिस इज द पास्ट फॉर्म ऑफ बाई, बाई का बाउट, ब्रिंग नहीं, ठीक है, गलती से बोल दिया मैंने, वो इंसान हूँ यार, गलती तो हो जाती है सबसे, मुझसे भी हो गई. ओके, चीयरफुल, इन द एट वन इट इज गिवन चीयरफुल, देन इट विल बी हैप्पी. ओके, हैप्पी, सॉरी मैंने आगे मैं कहीं चली गई, दिस वन यूर हैप्पी. ऑल राइट, अगर क्लियर नहीं है ना तो मेरी आप वॉइस को सुनो, उससे बनाओ आप. अगर कहीं पर, मैं सिर्फ यहाँ की बात नहीं कर रही हूँ, कहीं भी अगर प्रॉब्लम आ रही है कि मैं हमने क्या लिख दिया, क्या कर दिया, नहीं क्लियर है, देन जस्ट लिसन टू माय वॉइस, मैं जो बोल रही हूँ उस पर फोकस करो आप, तो आपको इजली समझ आ जाएगा. ऑल राइट, ओके, सो दिस वन ऑल्सो वी हैव डन. नाउ एक्टिविटीज आर गिवन विच यू हैव टू डू इन योर क्लासरूम, सो दैट्स ऑल फॉर टुडे. सो हैव अ गुड डे बच्चे, एंड डू सब्सक्राइब माई चैनल, एंड डोंट फॉरगेट टू लाइक द वीडियो. ओके,
सब्सक्राइब करोगे तभी तो सारे वीडियोस मिलेंगे इसलिए आपको सारे चैप्टर्स के। ऐसा थोड़ी है कि बस 2 चैप्टर पढ़ लिया एंड देन सेकंड चैप्टर के बाद नहीं पढ़ना, आगे आगे पढ़ना है ना, तो सब्सक्राइब कर लो, आपको मिलते रहेंगे नोटिफिकेशंस। ऑलराइट, ओके, सो हैव अ गुड डे, बाय बाय बच्चा।